Today we are going to start our new chapter, that is the coordination compound. Okay, so first of all we should know what are the coordination compound and what is its uses is there. So before going to start, I am starting from the salt. First of all, what is the salt? What is the salt? Because what is the salt? We know that salt is formed by the neutralization reaction of when an acid react with the base. So what is the salt? So it forms by neutralization reaction between acid and base. When an acid react with base, they neutralize to each other, salt and water is formed. Now the salt is three types. Mainly the salts are three types. One is the simple salt. First is the simple salt. Second is the double salt. And third one is the complex compound, or it is also known as coordinate compound is there. So now we are going to start, that is the what is the simple salt, yani the salt which is formed by the neutralization reaction of acid and base. Suppose how it is formed, these are simple. If we take the HCl and NaOH, if we take these two, HCl and NaOH, they react to each other, what will be formed? NaCl and water is formed. Now if we dissolve this salt in water, अगर आप इस salt को क्या करते हैं, water में dissolve करते हैं, ठीक है, किस में dissolve करेंगे? Again, I am dissolving this salt into water. So, we can test the ion. इसमें कौन कौन से ion है? एक तो Na positive है और एक कौन सा है? Cl negative ion is there. तो, we can test the ion. We can test the ions which are present in simple salt. जो भी simple salt में अगर आपके present ions हैं, उसके लिए हर के लिए sodium के लिए specific test होते हैं, Cl negative के लिए there is a certain specific test is there. हम AgNO3 इसके अंदर डालेंगे तो वो क्या हो जाएगा, white PPT बन जाएगा AgCl का. तो अब main यही है कि we can test the ions which are present in simple salt. Now what is the double salt? And double salt is the compounds in which two simple salts are combined to each other. इनके दो salts, what is double salt? Those salt which are formed by the combination of two simple salt, यानी कि अगर दो साल्ट आपके मिल जाए बाय स्टाइक्योमेट्रिक रेशियो, एक फिक्स रेशियो के अंदर ये मिल जाए, तो इसको हम क्या कहते हैं, डबल साल्ट कहते हैं. इन अवर सिलेबस देयर इज अ टू डबल साल्ट इज देयर, दो डबल साल्ट है आपके दिए हुए. जैसे सपोज फर्स्ट इज अ पोटासियम, क्या है आपका, पोटासियम, इट इज ऑल्सो नोन एज फिटक्री, जिसको हम क्या कहते हैं, फिटक्री भी कहते हैं. पोटास मीन्स पोटेशियम, एलम मीन्स एल्यूमिनियम, जस्ट टू रिमेंबर फार्मूला. तो वट इज द फार्मूला, इट इज पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट. पोटास मीन्स आपका क्या हो जाएगा, पोटेशियम सल्फेट, क्या हो जाएगा, पोटेशियम सल्फेट. And alum means this word will formed by aluminium sulfate. Okay, so it is the combination of two salt. कौन कौन से salt है, that is the potassium sulfate and aluminium sulfate. So how we can write the formula, its formula is K2SO4 dot Al2SO4 का whole thrice with 24 mole of crystalline water is also there. तो उसके अंदर क्या होता है, 24 mole crystalline water होता है. If we heat the फिटक्री, अगर आप फिटक्री को हीट करते हैं, तो firstly क्या होता है, इसमें जो water है वो evaporate होता है. So it contains 24 mole of crystalline water in it.
ओके. नाउ इफ वी डिसॉल्व द पोटासियम इन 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 वाटर, इफ वी डिसॉल्व इन वाटर, देन अगेन वी कैन टेस्ट द आयंस विच आर प्रेजेंट इन पोटासियम. विच आयंस आर देयर इफ वी डिसॉल्व इट, विच आयंस आर देयर फर्स्टली इफ वी डिसॉल्व, देन विच आयंस इज देयर डिसॉल्व इन वाटर. इफ वी डिसॉल्व इन वाटर, वट इज द आयन? पोटेशियम आयन इज देयर. अदर आयन्स, सल्फेट इज देयर. वट इज द चार्ज ऑन सल्फेट? 2 नेगेटिव. अदर आयन्स, एल्यूमिनियम इज देयर, Al3 पॉजिटिव. सो वी कैन टेस्ट द आयन्स बिकॉज ईच आयन्स हैव इट्स स्पेसिफिक टेस्ट. हर आयन्स का अपना क्या होता है, एक टेस्ट होता है जिसकी बेसिस पे हम क्या कर सकते हैं, वी कैन आइडेंटिफाई, उसको आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं. तो हम इसमें कौन कौन से आयन्स का टेस्ट कर सकते हैं? पोटेशियम का टेस्ट कर सकते हैं, सल्फेट का कर सकते हैं, एंड एल्यूमिनियम. वी कैन टेस्ट द आयन्स लाइक पोटेशियम, सल्फेट एंड एल्यूमिनियम. इट मीन्स इफ वी डिसॉल्व द डबल साल्ट इन वाटर, देन वी कैन टेस्ट द आयन्स विच आर प्रेजेंट इन इन गिवन डबल साल्ट. ओके, आई एम टेकिंग द अनदर एग्जाम्पल, दैट इज द मोहर साल्ट. आई एम टेकिंग अनदर एग्जाम्पल, दैट इज ऑल्सो डबल साल्ट, मोहर साल्ट. इट इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट, मोहर साल्ट. ओके, व्हाट इज द मोहर साल्ट? इट इज द फेरस अमोनियम सल्फेट. व्हाट इज इट? इज फेरस अमोनियम सल्फेट. इट मीन्स इट इज फेरस. अस वर्ड कब आता है? व्हेन द आयरन इज इन प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट. OUS वर्ड जो होता है लास्ट में कब आता है? जब आपका आयरन जो है प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में. फेरिक, एक आईसी सब वर्ड कब आएगा? व्हेन इट इज इन प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट. तो फेरस सल्फेट यानी कि FeSO4. नेक्स्ट वन इज अमोनियम सल्फेट. अमोनियम क्या होता है आपका? NH4 का होल ट्वाइस SO4. बिकॉज अमोनियम पे कौन सा चार्ज होता है? NH4 पे प्लस होता है, सल्फेट पे देयर इज 2 नेगेटिव इज देयर. कैंसिल 2, प्लस 2, माइनस. तो ये आपका 2 किधर आ जाएगा? इधर. सो इट विल बी NH4 का होल ट्वाइस SO4. इट्स आल्सो कंटेन्स 6 मोल क्रिस्टलाइन वाटर. इसके अंदर क्या होता है आपका? 6 मोल क्रिस्टलाइन वाटर भी होता है. सो इट इज द फार्मूला ऑफ मोहर साल्ट. नाउ इफ वी डिजोल्व द मोहर साल्ट इन वाटर, आपने क्या किया, इसको वाटर में डिजोल्व किया, देन अगेन वी कैन टेस्ट द आयंस विच आर प्रेजेंट इन गिवन डबल साल्ट, इन गिवन मोहर साल्ट. कौन कौन से आयंस प्रेजेंट है? पहले ये आपका डिसोसिएट होगा, क्या बनेगा? Fe2 पॉजिटिव बनेगा. ये आपका सल्फेट है, ये क्या होगा? SO4 2 नेगेटिव होगा. और कौन से आयंस है इसके अंदर? NH4 पॉजिटिव यानी, और इसके अलावा कोई आयंस नहीं है. सो वी कैन टेस्ट द Fe2 पॉजिटिव आयन, SO4 2 नेगेटिव आयंस एंड NH4 पॉजिटिव आयंस. सो वी कैन टेस्ट द आयंस. तो अगेन यू हैव टू रिमेंबर, इफ वी डिसॉल्व द सिंपल साल्ट, इफ वी डिसॉल्व द डबल साल्ट, ओके, if we dissolve these two in the water, then we can test the ions which are present in given double salt. So you have to remember. Now come on the coordinate compound or complex compound. I am taking a simple reaction. When potassium cyanide is react with ferrous cyanide, when potassium cyanide KCN, potassium cyanide react with FeCN, iron cyanide F or ferrous cyanide, they react to each other, a compound is formed, and this types of compound is formed. You have to remember, I will explain later on how it is formed and how we can represent the coordinate compound. Okay, if this types of compound is formed, then again if we dissolve in water this compound, if we dissolve in water, then we cannot test the ions which are present in the given compound. हम उन ions का test नहीं कर सकते. कौन कौन से का नहीं कर सकते हम? इसके अंदर which types of ions are there? Potassium. एक तो potassium है, एक Fe2 positive है, another one is Cn negative. It means we should test these three ions, potassium, Fe and Cn, but we can test only two ions. So we can test the K positive ion. How many is there? 3. So yahan pe 3 likh dijiye, fir aapka plus Fe
Cn का होल 6 3 नेगेटिव, बिकॉज एज ए होल द कंपाउंड इज न्यूट्रल, एज ए होल द कंपाउंड इज न्यूट्रल. सो वी कैन टेस्ट पोटेशियम आयन एंड वी कैन टेस्ट दिस कॉम्प्लेक्स आयन, इट इज नोन एज कॉम्प्लेक्स आयन. सो वी कैन नॉट टेस्ट द ऑल द आयन्स विच आर प्रेजेंट इन गिवन कंपाउंड. हम सभी का टेस्ट नहीं कर सकते, हम क्या कर सकते हैं, एक आयन्स का और एक किसका टेस्ट कर सकते हो, इस कॉम्प्लेक्स आयन का टेस्ट कर सकते हैं हम. Fe का सेपरेट और Cn नेगेटिव का सेपरेट टेस्ट नहीं कर सकते. तो दीज टाइप्स ऑफ कंपाउंड्स आर नोन एज कॉम्प्लेक्स कंपाउंड और कोऑर्डिनेट कंपाउंड. तो कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स क्या होते हैं, दीज आर द कंपाउंड्स. तो व्हाट इज द कोऑर्डिनेट कंपाउंड, कोऑर्डिनेट कंपाउंड यानी कि दोज कंपाउंड्स, दोज कंपाउंड्स इन विच In which central metal ion, I will explain what is the central metal ion, in which central metal atom or ion is linked with ligand. I will explain later on what is the ligand by coordinate bond is called coordinate compound. So what is the coordinate compound, yani ke those compounds in which the central metal ion is surrounded by or linked by the ligands. Kiske dwara aapka hai, इट इज सराउंडेड बाय और लिंक्ड बाय द लिगेंड्स. ठीक है, क्लियर. इट इज लिंक्ड विद द विद लिगेंड इज लिंक्ड विद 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 सेंट्रल मेटल आयन बाय द कोऑर्डिनेट बॉन्ड. अब कोऑर्डिनेट बॉन्ड क्या होता है, देयर इज मेनली फोर टाइप्स ऑफ बॉन्ड इज देयर. आयनिक बॉन्ड होता है, सेकेंड कोवलेंट बॉन्ड होता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड इज देयर एंड एच बॉन्ड इज देयर. मेनली फोर टाइप्स ऑफ बॉन्ड इज देयर, चार तरह के आपके बॉन्ड होते हैं. कोवलेंट बॉन्ड क्या होता है, व्हाट इज द कोवलेंट बॉन्ड, यानी कि इफ द शेयरिंग इलेक्ट्रॉन इज गिवन बाय टू एटम्स, यानी कि सपोज HCl इज फॉर्मड, वन इलेक्ट्रॉन इज गिवन बाय द Cl नेगेटिव, वन इलेक्ट्रॉन इज गिवन बाय द हाइड्रोजन, सो बोथ गिव्स वन वन इलेक्ट्रॉन, देन दिस टाइप्स ऑफ बॉन्ड इज नोन एज कोवलेंट बॉन्ड. ओके, एंड आयनिक बॉन्ड यानी कि द बॉन्ड विच इज फॉर्मड बाय द आयन्स, बाय द कैटायन्स और बाय द एनायन्स. नाउ व्हाट इज द कोऑर्डिनेट बॉन्ड, कोऑर्डिनेट बॉन्ड क्या होता है, इफ द शेयरिंग इलेक्ट्रॉन, अगर आपका, क्योंकि आपका कोई भी कंपाउंड बनता है तो उसके अंदर क्या होता है, टू इलेक्ट्रॉन इज देयर, वन वन इज टू इलेक्ट्रॉन देयर, इफ द शेयरिंग इलेक्ट्रॉन इज गिवन ओनली बाय वन एटम, अगर जो शेयरिंग के इलेक्ट्रॉन है यानी कि दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन एक ही एटम देता है, देन दिस टाइप्स ऑफ बॉन्ड इज नोन एज कोऑर्डिनेट बॉन्ड. यानी कि इफ द शेयरिंग इलेक्ट्रॉन इज गिवन बाय ओनली वन एटम, एक ही एटम अगर आपका शेयरिंग इलेक्ट्रॉन देगा, देन दिस टाइप्स ऑफ बॉन्ड इज नोन एज कोऑर्डिनेट बॉन्ड. लाइक वाइज आई एम टेकिंग ए सिंपल एग्जाम्पल, जैसे सपोज BF3 इज देयर, BF3 इज इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, BF3 आपका क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है, और NH3 जो होता है उसके पास इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये क्या करता है, अपने दोनों इलेक्ट्रॉन इसको दे देता है, किसको दे देता है, BF3 को दे देता है, और ए बॉन्ड इज फॉर्म. तो दिस टाइप्स ऑफ बॉन्ड इज नोन एज कोऑर्डिनेट बॉन्ड, और ये हमेशा क्या होगा, कोऑर्डिनेट बॉन्ड इज रिप्रेजेंट बाय एन एरो. किसके द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं, एरो के द्वारा. जो सिंपल बॉन्ड होता है उसको रिप्रेजेंट करते हैं एक सिंगल लाइन के द्वारा, है ना, बट द कोऑर्डिनेट बॉन्ड इज रिप्रेजेंटेड बाय एन एरो, एंड एरो इस यहां पर क्या होता है, इस साइड में डोनर होता है, और इधर क्या होता है, एक्सेप्टर होता है. यानी कि डोनर जो डोनेट करा है, यहाँ पे डोनर क्या है आपका, NH3 इज देयर, यहाँ पे BF3 जो है वो क्या है आपका, एक्सेप्टर है. ठीक है, तो नाउ व्हाट इज द कोऑर्डिनेट कंपाउंड, यानी कि दोज कंपाउंड इन विच द सेंट्रल मेटल आयन और एटम इज लिंक्ड विद लिगेंड. वी विल एक्सप्लेन व्हाट इज लिगेंड, व्हाट इज द सेंट्रल मेटल आयन बाय द कोऑर्डिनेट बॉन्ड इज आर नोन एज कोऑर्डिनेट कंपाउंड. नाउ आई एम टेकिंग सम डेफिनेशंस, because these are very important definitions and we have to remember it. To the key skin, the first is I am representing the coordinate compound.
ओके अगेन आई एम टेकिंग द सेम एग्जाम्पल के थ्री एफ ई सी एन का होल सिक्स. ओके दिस इज द कोऑर्डिनेट कंपाउंड. दिस वन इज नोन एज दिस इज द कैपिटल ब्रेकट इज नोन एज कोऑर्डिनेशन स्पीयर. कोऑर्डिनेशन स्पीयर दिस मेटल. ओके इट इज द सेंट्रल मेटल. मेटल इज देयर. इट मे बी एटम और इट मे बी आयन. एटम भी हो सकता है और आयन भी हो सकता है. इट इज नोन एज सी एम आई. सी एम आई मीन्स सेंट्रल मेटल आयन और इट मे बी एटम. एंड दिस वन इट इज नोन एज लिगेंड. इट इज नोन एज लिगेंड. ओके नाउ वट इज द लिगेंड. लिगेंड इट इज एटम आयन और मोलिक्यूल. ये क्या हो सकता है? एटम भी हो सकता है, आयन भी हो सकता है, मोलिक्यूल भी हो सकता है. विच डोनेट लोन पेयर टू सेंट्रल मेटल आयन. ये अपने जो है जिसके पास क्या हो? लोन पेयर हो. बिकॉज बॉन्ड बनाएंगे तो कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए? 2 इलेक्ट्रॉन चाहिए हमें. तो विच डोनेट द लोन पेयर टू सेंट्रल मेटल आयन इज नोन एज लिगेंड. ओके तो लिगेंड क्या होता है? द एटम आयन और न्यूट्रल मॉलिक्यूल विच डोनेट द लोन पेयर टू सेंट्रल मेटल आयन. एंड दिस वन इज नोन एज काउंटर आयन. काउंटर आयन इसको आप क्या कहते हो? काउंटर आयन कहते हैं. क्या कहते हैं? काउंटर. काउंटर का मतलब विच कैन बी डिसोसिएटेड या जिसको काउंटर कर सकते हो. काउंटर का ये वर्ड बना है एनकाउंटर से. एनकाउंटर किसको कहते हैं? मार देने को कहते हैं. तो वैसे ही क्या होगा? यू हैव टू रिमेंबर वन थिंग कि दिस आयन अगर ये जो आपका कैपिटल ब्रेकेट है इसके अंदर जो भी कुछ लिखा है, वट एवर इज रिटन इन दिस कैपिटल ब्रेकेट, जो भी कुछ लिखा है ये कभी भी डिसोसिएट नहीं होगा. इट्स गोज एज ए होल. ये एज ए होल जाता है. ये ध्यान रखिए उसके अंदर जो इस ब्रेकेट में लिखा हुआ है, इस ब्रेकेट में. ठीक है? किस ब्रेकेट में? इट इज कैपिटल ब्रेकेट के अंदर जो है इट नेवर बी डिसोसिएटेड. ये कभी भी अपने आयंस में डिसोसिएट नहीं होगा. इट्स गोज एज ए होल. ये एज इट इज जाता है. जो यहां पर कुछ लिखा हुआ है, जैसे ये लिखा हो या इस साइड में भी लिखा हो सकता है. इस साइड में होगा तो ये केटाइन होगा. इफ इट इज रिटन इन दिस साइड देन इट विल बी एनायन. ये आपका क्या होगा? एनायन होगा. तो इट विल डिसोसिएट इन टू द आयंस. सो इट इज नोन एज काउंटर आयन. नाउ वट इज द डेफिनेशन ऑफ कोऑर्डिनेशन स्पीयर की क्या होगी? What is the definition of coordination sphere? यानी कि central metal ion and ligand. यहाँ पर क्या है? Central metal ion. This one is the ligands are enclosed in capital bracket. It is known as coordination sphere. तो what is the coordination sphere? यानी कि central. I am writing the CMI. Central metal ion and ligand. And ligand are enclosed. Enclosed in capital bracket is called coordination sphere. It is known as coordination sphere. Now what is the central metal ion? Yani the metal or the ion which accept the lone pair. So how we can give the definition of CMI? How we can give the definition CMI? The metal. How we can give the definition? We can give the definition the metal atom. It may be atom or it may be ion. It may be in the atoms or it may be ion. Dono form mein ho sakta hai. Which accept lone pair into its vacant orbitals from किससे? ligand से. from ligand. जो ligand से इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है किसमें? वैकेंट ऑर्बिटल्स में. इज नोन एज CMI. नाउ व्हाट इज लिगेंड? अगर आपके डेफिनेशन आएगा, बिकॉज वी विल एक्सप्लेन द लिगेंड्स, आई विल एक्सप्लेन इट. नाउ
अनदर टर्म इज देयर कोऑर्डिनेशन नंबर, एक और अनदर टर्म है दैट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर. तो यू हैव टू रिमेंबर इनके व्हाट इज द काउंटर आयन, द आयन विच कैन बी डिसोसिएटेड. हाउ वी कैन डिफाइन द काउंटर आयन, इनके द आयन विच कैन बी डिसोसिएटेड डिसोसिएटेड इनटू आयन्स, जो अपने आयन्स के अंदर डिसोसिएट कर सकते हो उसको आप क्या कहते हो, क्या कहते हैं हम इसको, काउंटर आयन कहते हैं. ठीक है बेटे, तो आई एम टेकिंग सम एग्जांपल ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड. तो व्हाट इज, आई एम रिपीटिंग, व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन स्फीयर, यानी कि लिगेंड एंड सेंट्रल मेटल आयन आर एनक्लोज इन कैपिटल ब्रैकेट, दैट इज नोन एज कोऑर्डिनेशन स्फीयर. ठीक है, सेंट्रल मेटल आयन क्या होता है, द मेटल एटम और आयन विच एक्सेप्ट द लोन पेयर, जो लोन पेयर को एक्सेप्ट करता है, किससे किससे करेगा, लिगेंड से करेगा, है ना. तो अब लिगेंड क्या हो गया, व्हाट इज द लिगेंड, यानी कि द एटम, आयन और मॉलिक्यूल, एटम भी हो सकता है, आयन भी हो सकता है, मॉलिक्यूल भी हो सकता है, विच डोनेट द लोन पेयर, किसको डोनेट करेगा, किसको करेगा, सेंट्रल मेटल आयन, विच डोनेट द लोन पेयर टू सीएमआई, जो सेंट्रल मेटल आयन को लोन पेयर डोनेट करता है टू फॉर्म कोऑर्डिनेट बॉन्ड इज नोन एज लिगेंड, और इसको हम कोऑर्डिनेशन स्फीयर, दिस वन इज नोन एज काउंटर आयन, उसको आप क्या कहते हो, काउंटर आयन, यानी कि द आयन विच कैन बी डिसोसिएटेड इनटू द आयंस, जिसको आप आयंस में डिसोसिएट कर सकते हो. नाउ आई एम टेकिंग सम एग्जांपल, हम कुछ एग्जांपल ले रहे हैं, फिर आपका नेक्स्ट हम प्रोसीड होंगे. देखिए इसके अंदर आई एम टेकिंग सम एग्जांपल इज देयर, सपोज दिस वन इज गिवन टू यू के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स, इफ यू डिसोसिएट इट, अगर वो आता है कि इफ यू डिसोसिएट इन टू द आयंस हाउ मेनी आयंस आर फॉर्म्ड, तो ये देखिए यहाँ पर कितने हैं, फोर पोटेशियम है. आपने ध्यान रखना है इस ब्रेकेट के, ये ब्रेकेट के अंदर जो चीज है इट विल नॉट डिसोसिएटेड, ये एज ए होल आगे जाती है, डिसोसिएट नहीं होती. डिसोसिएट क्या हुआ, या तो यहाँ लिखा हो या ब्रेकेट के साइड में लिखा हो, तो वो क्या होता है अपने आयंस में डिसोसिएट. तो कितने पोटेशियम है, फोर, और पोटेशियम पे होता कितना चार्ज है, प्लस वन, तो फोर के पॉजिटिव प्लस, पीछे क्या बचा, जो बचा वो लिख दीजिए, क्या बचा है, एफ ई सी एन का होल सिक्स. अब व्हाट विल द चार्ज, ये पॉजिटिव है तो इस पे कौन सा आएगा, नेगेटिव, कितना नेगेटिव आएगा, बिकॉज एज ए होल द कोऑर्डिनेट कंपाउंड इज न्यूट्रल, तो जितना पॉजिटिव है उतना क्या आता है, नेगेटिव आता है. तो यहाँ पॉजिटिव के टोटल कितने हुए, वन और फोर, आपका ये वन प्लस वन है इंटू फोर, तो फोर हो गया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, फोर नेगेटिव आ जाएगा. ठीक है, एज ए होल इट इज न्यूट्रल. नाउ आई एम टेकिंग अनदर एग्जाम्पल, सपोज आई एम टेकिंग दिस एग्जाम्पल, एफ ई एन एस थ्री का होल सिक्स एस ओ फोर, सपोज दिस कंपाउंड इज गिवन, कहता है कि हाउ मेनी आयंस इज फॉर्म्ड एंड डिसोसिएटेड इन टू द आयंस, तो आपको ध्यान रखना है जो ये ब्रेकेट वाला है ये पूरा का पूरा एज इट इज जाएगा, जो इधर लिखा है या इधर कुछ अगर लिखा होता, अगर कैटायन लिखा होगा तो वो यहाँ पे इस साइड में होगा, अगर एनायन है तो वो इस साइड में आएगा. तो क्या बना, इसको डिसोसिएट कीजिए, क्या है, सल्फेट, एस ओ फोर पे क्या होता है, तो नेगेटिव चार्ज होता है ना. तो रेस्ट ऑफ हमारे पास क्या है, एफ ई एन एस थ्री का होल सिक्स, कितना चार्ज आएगा, प्लस के कितने, टू, सॉरी माइनस के टू, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, टू पॉजिटिव चार्ज विल बी देयर. तो एज ए होल इट इज न्यूट्रल, तो ये आपका क्या होता है, इसके अंदर न्यूट्रल होता है. नाउ कम ऑन द लिगेंड, बिकॉज इट इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड टाइप्स ऑफ लिगेंड, तो वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज लिगेंड. लिगेंड, तो व्हाट इज द लिगेंड, द एटम, इट मे बी एटम, इट मे बी आयन, और इट मे बी न्यूट्रल मॉलिक्यूल. तो द एटम, आयन और न्यूट्रल मॉलिक्यूल विच डोनेट डोनेट लोन पेयर टू सेंट्रल मेटल आयन, सेंट्रल मेटल आयन और एटम टू फॉर्म कोऑर्डिनेट बॉन्ड, टू फॉर्म कोऑर्डिनेट बॉन्ड इज कॉल्ड
इज कॉल्ड लिगेंड, उसको हम क्या कहते हैं, लिगेंड कहते हैं, ठीक है। जो अपने लोन पेयर किसको देता है, सेंट्रल मेटल आयन को। सेंट्रल मेटल आयन में भी क्या होने चाहिए, वैकेंट ऑर्बिटल्स होने चाहिए, हाफ फिल्ड नहीं, आधे भरे हुए नहीं, क्योंकि जो आपके शेयरिंग इलेक्ट्रॉन है दोनों के दोनों क्या दे रहा है, लिगेंड ही दे रहा है। तो इसका मतलब लिगेंड के पास क्या होना चाहिए, लोन पेयर होना चाहिए। सेंट्रल मेटल आयन के पास क्या होने चाहिए, वैकेंट ऑर्बिटल्स होने चाहिए। नेक्स्ट वन इज द टाइप्स ऑफ लिगेंड, टाइप्स ऑफ लिगेंड। देखिए इसके अंदर ऑन द बेसिस ऑफ डेंटिसिटी, डेंटिसिटी व्हाट इज द डेंटिसिटी, किसके बेसिस पे, ऑन द बेसिस ऑफ डेंटिसिटी, व्हाट इज द डेंटिसिटी, यानी कि टोटल नंबर ऑफ डोनर एटम, कि उसके अंदर डोनर एटम कितने हैं, लोन पेयर नहीं, हाउ मेनी डोनर एटम्स, उसमें डोनर एटम कितने हैं, तो दैट इज नोन एज डेंटिसिटी, उसको आप क्या बोलते हो, डेंटिसिटी बोलते हैं। हाउ मेनी डोनर एटम, कि एक डोनर एटम है या दो डोनर एटम है या तीन डोनर एटम है, तो ये किसके बेसिस पे होता है, ऑन द बेसिस ऑफ डेंटिसिटी। डेंटिसिटी दांत से हो गया, मतलब आपके कितने दांत है, एक दांत है, दो दांत है, तीन दांत है, तो ऑन द बेसिस, वैसे ही इसके अंदर आपका क्या होगा कि ऑन द बेसिस ऑफ डोनर एटम, नॉट ऑन द बेसिस ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर, ये किसके बेसिस पे है, डोनर एटम के बेसिस पे है, ठीक है बेटे। तो यू हैव टू रिमेंबर ऑन द बेसिस ऑफ डोनर एटम, डोनर एटम के बेसिस पे इट इज नोन एज डेंटिसिटी। डेंटिसिटी के अंदर आपका हाउ मेनी डोनर एटम, तो इट कैन बी क्लासिफाइड इन टू फर्स्ट इज मोनोडेंटेट, मोनोडेंटेट मोनो किसको कहते हैं, वन, मोनो का मतलब एक, जिसके अंदर कितने डोनर एटम हो, एक ही डोनर एटम हो। दूसरा होता है सम बुक्स राइट द डाई, सम बुक्स राइट द बाई, तो डाइडेंटेट या बाइडेंटेट, बाई, बाई का किसको बोलते हैं, दो को बोलते हैं, जिसके अंदर कितने डोनर एटम हो, दो डोनर एटम हो। थर्ड आपका होता है इसके अंदर एम्फीडेंटेड, एम्फी और सम बुक्स राइट आल्सो एम्बी, एम्बीडेंटेड, आई विल एक्सप्लेन लेटर ऑन, आई विल एक्सप्लेन व्हाट इज द एम्फीडेंटेड और एम्बीडेंटेड। और लास्ट वन इज द पॉलीडेंटेड, लास्ट वन इज पॉलीडेंटेड इज देयर। सो नेक्स्ट डे वी विल एक्सप्लेन ऑल अबाउट ऑल दिस, कि व्हाट इज द एग्जाम्पल, व्हाट इज द मोनोडेंटेड, व्हाट इज द एम्बीडेंटेड, व्हाट इज द पॉलीडेंटेड इज देयर।